एक लड़का एक वीडियो देखा है। उसमें दिखाया जाता है कि उबला हुआ अंडा का छिलका कैसे खोला जाता है। तो वह गिलास लेता है, उसमें पानी डालते हैं और उसको जोर से खिलाता है। उसका छिलका अच्छे से निकल जाता तो दूसरा भी लड़का ट्राई करने की सोचता है। तो भी एक अंडा ले उबला हुआ अंडा लेता है। बाद में ग्लास लेता है, उसमें पानी डालता है। बाद में उसको लगता है, बाद में उसको जोर से हिलाते तो सच्ची में उसका छिलका बाहर आ जाता है। एग वैसे के वैसे ही रहता है।